कर रही हो? ये लड़की ना सिर्फ बदमाशी करती रहती है, सिर्फ बदमाशी करती है लड़की। बताओ चिड़िया कैसे बोलती है? अच्छा, और डक कैसे बोलती है? डक क्वाक क्वाक। अच्छा, और काऊ कैसे बोलती है? अच्छा, और एलिफेंट कैसे बोलता है? ऐसा कौन सा एलिफेंट होता है जो तो करके बोलता है? अच्छा फिर से बता दो, एलिफेंट कैसे बोलते हैं? ओके। और कुक्कू कैसे बोलती है? कुक्कू कैसे बोलती है? बोलती है। चिड़िया बोल रही है बेटा, चू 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 बोलती है चिड़िया। आउल आउल कैसे बोलते हैं? आज मौसम काफ़ी दिनों बाद बहुत गर्म है और इसलिए अभी हम लोग बालकनी में बैठे हुए हैं। रितिका को वैसे भी बालकनी में बैठना अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी बर्ड्स की आवाज़ सुनाई देती है जो कि रितिका को बहुत पसंद है। रितिका को एनिमल्स भी बहुत ज़्यादा पसंद है, स्पेशली डॉग्स। आ रही है रेडी रितिका? चलो चले चले, बोलो मम्मा दरवाज़ा खोल दो। कहाँ जाना है रितिका को? रितिका देखो, दिस इज रियली वेरी वेरी बैड थिंग टू डू। Fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. अब आपको लगता है कि वो हम लोग के साथ आएगी? उसको अपनी डेस्टिनेशन दिख रही है। बाय रितिका, रितिका हम लोग जा रहे हैं। रितिका बाय। रितिका लगता ही नहीं है उसको डर वर। बाय। देखो तो, मैं बोल रही हूँ उसको अपनी मंजिल दिख रही है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नूपुर और ये है मेरी प्यारी रितिका एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल एंड आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। और आज है सैटरडे और हम लोग अभी आए हैं पार्क में रितिका के साथ खेलने के लिए। हाँ, और इसके बाद अभी हम लोग जाएंगे ग्रोसरी शॉपिंग के लिए। तो चलो थोड़ा सा हम लोग खेल लेते हैं, उसके बाद हम लोग शॉपिंग करेंगे। है ना रितिका? हाय बोल दो सबको, हाय बोलो। हाय। तो फ्रेंड्स हम लोग पार्क से निकल गए हैं और हम लोग अभी आ गए हैं यहाँ पे ट्रैश डालने के लिए और इसके बाद हम लोग यहाँ से लिडल की तरफ जाएंगे। यहाँ पे हम लोग प्लास्टिक सेग्रीगेट करते हैं और उसके बाद से यहाँ आके फेंक देते हैं। और यहाँ पे ग्लासेस के लिए भी है, ग्रीन ग्लास, ब्राउन ग्लास, वाइट ग्लास और पुराने कपड़ों के लिए भी है, राइट? तो फ्रेंड्स जर्मन्स जो हैं वेस्ट सेग्रीगेशन को बहुत सीरियसली लेते हैं और हमारी बिल्डिंग के अंदर भी गार्बेज रूम है और वहाँ पे 3 ट्रैश बॉक्सेस हैं फॉर पेपर, बायो एंड रेस्ट ऑफ द ट्रैश विच इज़ ड्राई। तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से ट्रैश को सेग्रीगेट करके ही डिस्पोज करना रहता है। और अभी हम लोग पहुँच गए हैं लिडल और अब हम अंदर जाएंगे और इस वीक की ग्रॉसरी शॉपिंग करेंगे। तो शॉपिंग हो गई है और आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कार्ट भर दिया है हम लोगों ने। मैंने ट्यूलिप्स भी लिए हैं, ब्रेड, टमाटर, आलू, प्याज, बस वही डेली का सामान। तो चलिए अब यहाँ से पैकिंग करके निकलते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम लोग सामान लेकर घर वापस आ गए हैं और मैं भी सारा सामान जगह पे रख दूंगी। जो फ्रेश वेजिटेबल्स हैं उनको मैं फ्रिज में डाल दूंगी और सबसे पहले मैं शुरुआत करती हूँ इन ट्यूलिप्स से। तो ये ट्यूलिप्स येलो कलर में, मुझे येलो कलर बहुत अच्छा लगता है और मेरे हस्बैंड को भी। तो मैं सबसे पहले तो इन फ्लावर्स को पानी में डाल देती हूँ, नहीं तो ये ख़राब हो जाएंगे। और चलिए तो मैं काम शुरू करती हूँ। सबको हाय बोल दो तो हाय। टाटा नहीं, हाय। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं रितिका को सिखाऊं कि वो सबको हाय बोले, पर रितिका सबको हाय नहीं बोलेगी। रितिका एक किस्से दे दो मम्मा को। इधर इधर मम्मा देगी अब।
इतनी बदमाश है ना ये लड़की, मतलब पूरे घर में जगह नहीं है बैठने की, इसको इसके डब्बे के अंदर बैठना है। ये क्या है? कुक्कू। कुक्कू कैसे बोलती है? कुक्कू बोलती है। और तुम डब्बे के अंदर क्यों घुस गई हो? एलिफेंट कैसे बोलते हैं? और बेटा सीप कैसे बोलता है? वाह। और डक डक कैसे बोलता है बेटा? रितिका को पूरे दिन एनिमल्स की साउंड निकालना बहुत अच्छा लगता है और अभी काफ़ी लेट हो गया है, तो मैं रितिका को बेडरूम में लेके जाऊंगी, मसाज करूंगी और फिर हम सब साथ में सो जाएंगे। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही है, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। हीटर्स ऑन कर दो ना, बंद है ये यहाँ पे गिराएगी तो नहीं नहीं, हीटर ऑन कर दो आप। रितिका, ओए रितिका क्या कर रितिका को मैंने बदमाश, हट बोल रही है मुझे। ऑन किया हीटर?